दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CMF ब्लूटूथ ईयरबड्स में एक साइड में आवाज़ नहीं आ रही है। ठीक है, तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे आज की इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। CMF ब्लूटूथ ईयरबड्स वन साइडेड नोट वर्किंग साउंड नोट कमिंग, तो हम कैसे अपनी प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहले तो आपको देखिए अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए यहाँ पर सबसे पहले तो आपको इस तरीके से जो है अपने ईयरबड्स निकाल लेने हैं। निकालने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो है इस तरीके से देखने मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पर जब चार्जिंग होती है सबसे पहले तो आपको देखिए इसको जो है अच्छे से यहाँ से साफ़ कर लेना है। ठीक है, अगर यहाँ से यह गंदा होगा तो फिर चार्जिंग सही से नहीं हो पाती है, जिस वजह से आपका इसमें इशू आ जाता है। सिंपली पहले इसको आप ऐसे अच्छे से जो है साफ़ कर लेंगे। ठीक है, किसी कपड़े से या आप इस तरीके से, और यहाँ से आपको देखिए यह भी जो है आपको अच्छे से यहाँ से साफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको सिंपली जो है इसको ऐसे लगाना है। ठीक है, इस तरीके से हम इसको लगा देते हैं। अब लगाने के बाद देखिए करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि ये तो एक सिंपल सी चीज़ है जो मैं आपको पहले बताना चाहता हूँ, जिससे कि यहाँ पर कोई जो छोटी मोटी मिस्टेक्स होती है वह भी आपकी ना हो, जिस वजह से आपको ये इशू आ रहा है। अब देखिए इसमें करना क्या है कि जब अब मैं इसको ऐसे लगाता हूँ जैसे कि आप देखेंगे, तो देखिए यहाँ पर ये कभी होगा कभी नहीं, तो उसको आप अच्छे से इस तरीके से भी यहाँ पर जो है ऐसे इसको दबा दीजिएगा। ठीक है, इस तरीके से। उसके बाद फिर आप इसको बंद करके यहाँ पर जो है इसको चार्जिंग पे लगा देंगे और आपको वेट करना है। ठीक है, आपको जो है कम से कम आधे घंटे इसको जो है चार्जिंग पे लगाना है। उसके बाद फिर आप जो है सिंपली क्या करेंगे फ्रेंड्स, जो है आप इन दोनों को एक साथ ऐसे निकाल लेंगे। ठीक है, अब निकालने के बाद आपको करना क्या है कि जो भी आप जो है कनेक्ट कर रहे होंगे, ठीक है, अपने फ़ोन से, सो आप सिंपली जो है उसको कनेक्ट कर लेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से। यहाँ पर आप जो है ब्लूटूथ ओपन करेंगे, आपको देखिए इस तरीके से आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको सिंपली क्लिक करना है और यहाँ पर मैंने पेयर कर रखा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसमें देखिए आपको एक ऑप्शन देखने मिल जाता है। ठीक है, हाई क्वालिटी ऑडियो, तो आपको देखिए इसको ऐसे इनेबल कर देना है और यहाँ पर जो है मीडिया ऑडियो, इन सबको आपको ऐसे ऑन कर लेना है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स आप जो है रिट्राई करेंगे। अगर आपको अभी प्रॉब्लम आती है तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर आपको देखिए देखने मिल जाएगा डिस्कनेक्ट अनपेयर का ऑप्शन। सिंपली आप यहाँ पर जो है डिस्कनेक्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है अनपेयर पे क्लिक करके इसको अनपेयर कर देंगे। यह करने के बाद सिंपली आप क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन में जो है इस तरीके से जो अपने ईयरबड्स है, ठीक है, यहाँ पर आपको जो अपने ईयरबड्स ऐसे करके लगा देने हैं। ठीक है, इसके केस में अब देखिए फ्रेंड्स यह करने के बाद आपको अब करना क्या है कि यहाँ पर जो आपके CMF के जो ईयरबड्स होते हैं, ठीक है, इसको आपको सबसे पहले जो है अब यहाँ से रीसेट करना है। ठीक है, कभी कभी देखिए फ्रेंड्स होता क्या है कि यहाँ पर जो है मैं आपको बताता हूँ कि जैसे कैसे करना है कि यहाँ पर इस तरीके से आपको देखने मिलेगा बटन। ठीक है, इसको आप जो है 10 से 15 सेकंड के लिए आप ऐसे दबाए रखेंगे। ठीक है, जब आप ऐसे करेंगे तो यहाँ पर जो ये लाइट होती है ये ब्लिंक करेगी और इसका मतलब होगा कि यहाँ पर जो आपके ये ईयरबड्स है यह रीसेट हो जाएंगे। तो रीसेट करने से फिर आप यहाँ पर जो आपका एक बार रीसेट हो जाएगा, ठीक है, फिर आप यहाँ पर जो है रीट्राई करेंगे तो भी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। क्योंकि फ्रेंड्स जो है कुछ ईयरबड्स जो है मोनो मोड में जो है अटक जाते हैं, जिससे कि रीसेट करने से यूजुअली जो है यह फिर प्रॉब्लम फिक्स हो जाती है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अपने फ़ोन में देखिए आपको एक सेटिंग और कर लेनी है कि आप सेटिंग्स ओपन करेंगे। ठीक है, और यहाँ पर जो आप इस तरीके से इसमें आ जाएंगे, एक्सेसिबिलिटी में नीचे आएंगे, एक्सेसिबिलिटी में क्लिक करेंगे और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका ऑडियो बैलेंस में आपका बीच में होना चाहिए। ठीक है, एकदम बीच में आप इसको कर लेंगे। मोनो ऑडियो अगर ये ऑन होगा तो इसको आप बंद कर देंगे और सिंपली फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करके रिट्राई करेंगे दोस्तों, तो प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है।